हेलो गाइस, सुबह सुबह का टाइम है। मैं और सोनू साथ में जाते हुए भाई बाबा नीम करौली के दर्शन करने, और आपको आगे दिखाएंगे। वहाँ पे कैमरा अलाउड नहीं है और सोनू बताएगा आपको। बता दे सोनू। की रात तू ही बता भाई। दे बता दे सोनू भाई। थोड़ा कुछ व्यू ऐसा है यहाँ पे। हाँ, तो गर्दे घूम के देख लियो, ठंड ज्यादा है। आपको आगे दिखाते हैं गाइस। नीम करौली बाबे के यहाँ पे पूछ गए हैं और यहाँ का व्यू कुछ ऐसा है। बाबा का दर्शन करने जा रहे हैं। यहाँ पर आओ तो कोई भी अपना कर सकता है। ऐसा व्यू है पहाड़ों के बीच में। डाल देते हैं यहाँ पे। करौली बाबे के यहाँ वो वाइट वाला वो गैलडो है। जाना किसी को वो कोनी अलाउड कोनी है वो गल्ला कैसा दिया भाई।